कैसे लग रहा है? अमेजिंग। ठीक है ना, तकलीफ नहीं, पूरा बैक फ्री हो जाएगा। अब सर यहाँ रखना है, पैर यहाँ पर रखना है। सर्वाइकल मैनिपुलेशन है, हल्का छोड़ एकदम। ठीक है, गुड। या तकलीफ तो नहीं हो रही कुछ? छोड़ो, वेरी गुड। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा feel हुआ। ठीक लग रहा है ना? खड़े हो जाओ। क्या नाम है मैडम आपका? मेरा नाम मिसबा है। क्या करते हो आप? मैं इंटर्नशिप BDS करती हूँ। अच्छा, वेरी गुड। क्या तकलीफ है आपको? मेरा नेक में और बैक में प्रॉब्लम है, बहुत स्टिफ और रिजिड फील होता है थोड़ा। अभी इंटर्नशिप स्टार्ट हुई है तो कभी कभार गलत पोस्चर हो जाता है। वर्कलोड ज्यादा होने की वजह से आप लोग उस वजह से। कंटिन्यूस ऐसे दांत में Yes. देखते रहते हो, शायद उसकी वजह से नेक्स्ट स्टेप हो। तो कितने टाइम से है? ये मुझे है अभी 15 डेज 1 मंथ से ज्यादा फील। इंटर्नशिप कब से चालू हुई है? इंटर्नशिप को 3 मंथ्स हो गए अभी तो उसके बाद से ही बाद मतलब से, हाँ, स्टार्ट हुआ है। exactly. तो इसके लिए कुछ ट्रीटमेंट किया अभी तक कि अभी नहीं? तक कुछ भी नहीं किया है। अभी मैंने अपनी कलीग से आपका सुना था रिव्यू, तो उस अच्छा। basis पे लाए। फाइन, तो ठीक है, कायरोप्रैक्टिस का एक सेशन लेंगे अपन, कैसे लगता है। बाकी फ्री हो जाएगा पूरा स्पाइन आपका। कुछ स्ट्रेचेस वगैरह, सेल्फ स्ट्रेचिंग वगैरह आपके लिए, जैसे काम करते हो तो स्टिफनेस आती है, तो नेक की एक्सरसाइजेस वगैरह मैं आपको बता दूंगा, स्ट्रेचिंग, सेल्फ स्ट्रेचिंग वगैरह, वो डेली बेसिस पे करोगे तो अच्छा लगेगा। ठीक है, चलिए उल्टा लेट जाइए। बैक हाँ, मैं जैसे बोलता हूँ सांस लेने का तो सांस लो उस तरफ, और छोड़ने बोलता हूँ तो छोड़ो। दोनों हाथ पीछे ले लो, एकदम रिलैक्स रखो बॉडी को, कुछ भी नहीं होगा। ठीक है, रिलैक्स। इस रीजन में पेन होता है आपको, सर्वाइकल? हाँ, राइट। लोअर बैक में होता है? लोअर बैक में भी। चलेगा, ठीक है। ठीक है, लंबी सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। वेरी गुड, एक्सीलेंट। छोड़ दीजिए, हल्का रिलैक्स, रिलैक्स। ठीक है ना? चलो, लंबी सांस लो, छोड़ दो, छोड़ो, छोड़ो। वेरी गुड। चलो, लंबी सांस लो, छोड़ दो, छोड़ो, रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। वेरी गुड। चलो, करवट ले लो एक तरफ, मेरी तरफ, और आगे आ जाओ। दोनों हाथ को ऐसे पकड़ो। कुछ तकलीफ नहीं हुई ना? नहीं। ये थोरेसिक रीजन का मैनिपुलेशन था, अभी लंबा रीजन का करेंगे। आ जाओ, रिलैक्स। एक पैर को नीचे रखिए, इसको ऐसे रखिए, हाँ, हल्का छोड़ो एकदम, रिलैक्स। हाँ, लंबी सांस लो, छोड़ दो, छोड़ो, एक्सेलेंट, वेरी गुड। कैसे लग रहा है? अमेजिंग। ठीक है ना, तकलीफ नहीं, पूरा बैक फ्री हो जाएगा। अब सर यहाँ रखना है, पैर यहाँ पर रखना है। ओके। चलो, दोनों हाथ को ऐसे ऊपर से पकड़ो, आगे आ जाओ, रिलैक्स। एक पैर को नीचे छोड़िए, रिलैक्स, वेरी गुड, एक्सेलेंट, रिलैक्स। चलो, लंबी सांस लो, छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो। लंबी सांस लो वापस से, छोड़ दो, वेरी गुड। ठीक है, हाँ, खड़े हो जाओ। सर्वाइकल के लिए करेंगे। फ्री लग रहा है ना? बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक लग रहा है? बेटर लग रहा है पहले से? बहुत बेटर फील हो रहा है। ठीक है, रिलैक्स, हल्का छोड़ो इसको एकदम। नेक का ही मेन इशू है आपको, इस रीजन के अंदर पेन होता है ना यहाँ पर। हाँ, ठीक है, सर्वाइकल मैनिपुलेशन है, हल्का छोड़ो एकदम। ठीक है, गुड। या तकलीफ तो नहीं हो रही कुछ? नहीं। यस, रिलैक्स, छोड़ो, हल्का छोड़ो, वेरी गुड। कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा फील हुआ। ठीक लग रहा है ना? खड़े हो जाओ, देखो मूवमेंट करके देख लो पूरा। या पहले से बेटर है? बहुत बेटर है। ये आगे झुक के देखो पूरा, बहुत ठीक है। बेटर लग रहा है। फिर कायरोप्रैक्टिस Definitely. अच्छा लगा आपको ट्रीटमेंट? Yeah. रिकमेंड करोगे आप इसको? बिल्कुल बिल्कुल। ले लेने का मतलब। तो अभी कितना परसेंट पेन था और अभी कैसा है? आउट ऑफ 100 आई कैन से 75% रिलीफ। रिलीफ है, वेरी गुड। 10 मिनट के अंदर ही आपको 75% हाँ, रिलीफ है, बहुत वेरी अच्छा गुड, लगा। बहुत अच्छी बात है। स्ट्रेचेस करोगे ना आप, अपर लिम का भी, नेक का भी और लोअर लिम का भी, तो काफी बेटर रहेगा। बट एक सेटिंग के अंदर, Yes. पहली सेटिंग। इसके पहले कभी कायरोप्रैक्टिस करवाया नहीं, है? कभी भी तो कैसा एक्सपीरियंस था? अच्छा था? Yeah, it was excellent. I Very will good. recommend my family and relatives also. वेरी गुड। तो ये आपने महीने में एक आध बार भी करा है ना, तो आपकी बॉडी फ्री रहेगी। Yes. और एक सेटिंग के अंदर 75% रिलीफ है,
इट मीन्स अ लॉट और Yeah. बहुत अच्छा है, ठीक है। ओके, चलिए, थैंक यू हमारे चैनल के लिए कुछ बोलोगे? मैं बोलूँगी इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिलीज के साथ शेयर करें और प्लीज़ हाईटेक को आप विजिट करें। थैंक